दिन भर काम के बाद रात को चैन की नींद सोने का मज़ा ही कुछ और है। पर ऐसे में अगर आपका साथी ज़ोर ज़ोर से खर्राटे लेने लगे तो फिर आप समझ नहीं पाते हैं कि खुद सोए या साथी को उठा दें। अधिकतर लोग यही सोचते हैं कि खर्राटे सिर्फ पुरुषों को आते हैं, महिलाओं को नहीं, जबकि इस बात में बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है। खर्राटे किसी को भी आ सकते हैं। ज़्यादातर लोगों को लगता है कि खर्राटे आने की वजह ज़्यादा थकान है, इसलिए वे उसे अनदेखा कर देते हैं। खर्राटे लेने का सीधा संबंध दिल से जुड़ी कई बीमारियों से है। दरअसल सोते समय सांस में रुकावट खर्राटे आने की मुख्य वजह है। गले के पिछले हिस्से के संकरे हो जाने पर ऑक्सीजन संकरी जगह से होती हुई जाती है, जिससे आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होते हैं। इसी से खर्राटे आते हैं। अब देखते हैं कि खर्राटों की वजह से हमारे स्वास्थ्य पे क्या क्या गंभीर असर होती है। सांस लेने में बार बार रुकावट होने पर शरीर में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है, जिससे बीपी बढ़ जाता है। शरीर में ऑक्सीजन कम होते ही दिल को ऑक्सीजन के लिए ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है। कई बार हार्ट अटैक का भी खतरा रहता है। नाक में रुकावट होने पर कोई शख्स मुंह खोलकर सोता है तो बिना छनी हुई हवा मुंह के रास्ते व्यक्ति के अंदर जाती है, जिससे फेफड़ों को नुकसान होता है। रात को नींद पूरी ना होने पर दिन भर आलस और थकान महसूस होती है, इसलिए हर कोई इससे बचने के उपाय ढूंढता रहता है। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि आप खर्राटों से बचने के लिए क्या उपाय करें। खर्राटों से निजात पाने के लिए शहद एक कारगर उपाय है। इसके लिए रोज़ रात को गुनगुने पानी में शहद मिलाकर पीजिए। इससे आपको सांस लेने में आने वाली दिक्कतों से राहत मिलती है। सोने से पहले पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डालकर गरारा करें। ऐसा करने से नाक के छिद्रों की सूजन कम होती है और सांस लेने में आसानी होती है। आप चाहे तो नाक के पास पुदीने का तेल लगाकर सो भी सकते हैं। घी खर्राटों को रोकने के लिए कारगर उपायों में से एक माना गया है। ये सभी के किचन में मौजूद होता है। रात को सोने से पहले घी को गुनगुना कर ले और ड्रॉपर की सहायता से इसकी 1-2 बूंदों को नाक में डालें। ऐसा रोज़ करने से आपके खर्राटों में ज़रूर फर्क पड़ेगा। यह सबसे आसान उपाय है। रोज़ सोने से पहले गुनगुने पानी में इलायची या इसका पाउडर मिलाकर पीजिए। ऐसा रोज़ करने से खर्राटों की समस्या दूर हो जाएगी। हल्दी को अधिकतर समस्याओं का रामबाण इलाज माना गया है। रोज़ सोने से आधा घंटा पहले हल्दी वाला दूध पीकर सोने से खर्राटों की समस्या से आराम मिलता है। दोस्तों, उम्मीद है आपके लिए ये वीडियो बहुत यूज़फुल रहेगा। तो हेल्दी रहिए और हैप्पी रहिए। ज़िंदगी का आनंद उठाते रहिए।